देश भर में, पूरी दुनिया भर में, नेपाल से लेकर के यूके से लेकर के जहाँ जहाँ संभव है, जहाँ जहाँ जड़ी बूटियाँ उपलब्ध हैं, वहाँ वहाँ लोग अधिक नहीं तो कम से कम गिलोय तुलसी तो अब सब जगह पहुँच गई है। और ऐसे इस जड़ी बूटी दिवस पर श्रद्धेय पूज्य आचार्य श्री का एक बार पुनः सबकी ओर से भावपूर्ण हृदय से बहुत बहुत अभिनंदन।